नेपाल क्रिकेट टीम काफी कम वक्त में तेजी से उभर रही है। आईपीएल में संदीप लामिछाने के धमाल मचाने के बाद अब नेपाल क्रिकेट के कप्तान पारस खटका का नाम सुर्खियों में बना हुआ है। शनिवार 28 सितंबर को खटका ने एक शानदार रिकॉर्ड अपने नाम करते हुए विराट कोहली और स्टीव स्मिथ जैसे दिग्गज बल्लेबाजों को पीछे छोड़ दिया। खटका न केवल T20 क्रिकेट में शतक लगाने वाले नेपाल के पहले बल्लेबाज बने, बल्कि वह T20 क्रिकेट में लक्ष्य का पीछा करते हुए शतक जड़ने वाले पहले कप्तान भी बन गए हैं। पारस खटका ने महज 49 गेंदों में अपना यह शतक पूरा किया। यह एशियन कप्तान द्वारा चौथा सबसे तेज शतक है। उन्होंने 52 गेंदों में नाबाद 106 रन बनाए। नेपाल ने 152 रनों का लक्ष्य 9 विकेट और 4 ओवर शेष रहते पूरा कर लिया। पारस ने अपनी पारी में 9 छक्के और 4 चौके लगाए। इससे पहले नीदरलैंड के कप्तान पीटर सीलर ने स्कॉटलैंड के खिलाफ नाबाद 96 रन 12 दिन पहले बनाए थे। ऑस्ट्रेलिया के स्टीव स्मिथ इस लिस्ट में इंग्लैंड के खिलाफ 90 रन बनाकर चौथे नंबर पर है। इसके बाद वेस्टइंडीज के क्रिस गेल का नंबर आता है। उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 88 रन की पारी खेली थी। पारस वनडे में शतक बनाने वाले भी नेपाल के पहले क्रिकेटर हैं। वह दूसरी बार टॉप 10 में शामिल हुए हैं। पिछले महीने उन्होंने मलेशिया के खिलाफ 86 रन बनाए थे। टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली इस लिस्ट में 8वें नंबर पर है। 2017 में उन्होंने श्रीलंका के खिलाफ 82 रन बनाए थे। पारस खटका का शतक ही रिकॉर्ड नहीं है, बल्कि T20 में सबसे कम रनों का पीछा करते हुए किसी बल्लेबाज ने शतक जड़ा है। इससे पहले ऑस्ट्रेलिया ने 2018 में 161 रन का पीछा करते हुए ग्लेन मैक्सवेल ने नाबाद 103 रन बनाए थे। पारस ने आरिफ शेर के साथ 5वें विकेट के लिए 145 रन की साझेदारी भी की। शेख ने 38 गेंदों पर 49 रन बनाए। इससे पहले सिंगापुर के कप्तान टिम डेविड ने 44 गेंदों में 64 रन की पारी खेली और टीम का स्कोर 3 विकेट पर 151 तक पहुंचाया। नेपाल के स्टार गेंदबाज संदीप लामिछामी को कोई विकेट नहीं मिला। उन्होंने 4 ओवर में केवल 18 रन दिए। त्रिकोणीय सीरीज में यह नेपाल की पहली जीत है। सिंगापुर के अलावा जिम्बाब्वे भी इस सीरीज में खेल रहा है। इस सीरीज में नेपाल का प्रदर्शन बहुत ही जोरदार रहा है, जिससे नेपाल में क्रिकेट को और बढ़ावा मिलेगा और जल्द ही नेपाल क्रिकेट बुलंदियों को छू सकेगा। NI News